और जापान से कनाडा और स्कॉटलैंड से पोलैंड तक दुनिया के कई देश इस समय बर्फबारी के सामने सरेंडर कर चुके हैं। रूस से लेकर बेलारूस तक कई शहरों पर इस वक्त बर्फ का कब्जा हो चुका है। सबसे ज्यादा परेशानी फ्रांस में है, जहां स्नो अटैक की वजह से 1000 किलोमीटर लंबा जाम लग गया है। दुनिया के कई देशों में इस वक्त ऐसी बर्फबारी हो रही है मानो आइस एज आ चुका हो। फ्रांस ने कुदरत के अटैक के सामने सरेंडर कर दिया। भारी बर्फबारी से पेरिस परेशान है। सड़कों पर ट्रैफिक थम चुका है। एफिल टावर के आसपास का इलाका जहां बर्फ का कब्जा हो चुका है। जाम भी 1, 2 या 100 किलोमीटर का नहीं बल्कि 1000 किलोमीटर लंबा जाम है। सड़कों पर फिसलन ऐसी है कि ब्रेक काम नहीं कर रहे। गाड़ियां एक दूसरे से टकराती जा रही है। कहीं बर्फ चुनौतियों का पहाड़ बन गई है तो कहीं यही बर्फबारी कुदरत के करिश्मे से कम नहीं लगती। बेलारूस के जंगल में ब्लिज़ार्ड के बाद पेड़ों पर बर्फ जमी है। जमीन पर भी कई फीट बर्फ है और तभी ये शख्स फिल्मी अंदाज में पेड़ को किक करता है। उसके बाद देखिए कैसे पूरा व्यू सीनरी में तब्दील हो जाता है। वहीं आज जब सड़क पर जमी बर्फ हटाई गई तो सड़क के दोनों तरफ 10 फीट तक बर्फ जमी दिखती है। बेलारूस के पड़ोसी मुल्क रूस में बर्फबारी की तस्वीरें देखिए। सड़क पर बर्फ जमी है, पोल्स पर बर्फ जमी है, पेड़ पौधों पर भी बर्फ जम गई है, मानो पूरा एरिया जम चुका हो। कजान इलाके में बर्फबारी के बाद घुटनों तक बर्फ है। घर के ऊपर से बर्फ हटाने की कोशिश करते इस शख्स को देखिए, मानो बर्फ के रेगिस्तान में फंस चुका हो। और रूस के बाकी इलाकों में तस्वीर और लोगों के लिए दिक्कत ठीक ऐसी ही है। रूस के पड़ोसी मुल्क पोलैंड के एक हाईवे की तस्वीरों को देखिए। ये तस्वीर देखकर ठंड न लग जाए। पूरा हाईवे बर्फबारी की वजह से ब्लॉक है। बर्फ हटाने का काम जारी है। जापान इस वक्त कुदरत की त्रासदी से खुद को बचाने के लिए जद्दोजहद कर रहा है। रिहायशी इलाके की तमाम बिल्डिंग्स बर्फबारी से ढक गई हैं। एक शख्स यहां से निकलने का रास्ता बनाने का प्रयास कर रहा है। चारों तरफ बस बर्फ ही बर्फ। स्कॉटलैंड में सर्दी का सितम देखिए। पूरे देश ने बर्फ की सफेद चादर ओढ़ ली है। घर, पेड़ पौधे, गाड़ियां सब जहां थे वही जम गए। तापमान माइनस में और लोग अपने घरों में कैद। नीदरलैंड्स और कनाडा में बर्फबारी के बाद जिंदगी घरों तक सिमट गई। बर्फबारी से परेशानी बढ़ गई है। सड़कों पर बर्फ जमने से गाड़ियों की रफ्तार पर ब्रेक है। दुनिया के कई देश इस वक्त कुदरत का कहर झेल रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।